दोस्तों, आज हम जा रहे हैं अभी सरायगढ़। वहाँ फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन जो है परचेज हुआ है, तो उन्हीं का डेमो देना है और इंस्टॉल भी करना है। तो अभी हम निकल चुके हैं सरायगढ़ के लिए। अभी हम सरायगढ़ जो है पहुँच गए हैं और ये ब्लॉक के पास है। अब मिलते हैं सीधे कस्टमर के यहाँ। ये 2023 का मॉडल है, 5 स्टार 7 kg का है ये वॉशिंग मशीन। वाटरप्रूफ टच डिस्प्ले है इसका, और इधर इसका वॉश साइकिल है जो कि 3 2 5 10 प्रोग्राम है इसका। और इधर ये डिटर्जेंट बॉक्स है जो कि स्मूथली खुल जाता है। इनका डोर जो है थोड़ा सा छोटा है और इनके अंदर जो है ये इनलेट पाइप है। स्टेनलेस स्टील ड्रम है इसके अंदर। पहले हम इनके इनलेट पाइप का जो है एडाप्टर नल में कस लेंगे, और कस के उनके बाद जो है मशीन को चला के टेस्ट करेंगे। एडाप्टर जो है नल में लगा लिए हैं, अब इसको टेस्ट कर रहे हैं कि पानी निकल तो नहीं रहा है। एडाप्टर जो सही से लग गया है, लीकेज नहीं कर रहा है पानी। अब इनके इनलेट पाइप को मशीन में कनेक्ट कर लेंगे। अरे हमको हाथ दर्द करने लगा। छोड़िए, आप छोड़ दीजिए। मशीन के नीचे जो थर्मोकोल लगा हुआ था, जिनको कस्टमर बोले थे हटाने के लिए, वही थर्मोकोल को हटा रहे हैं। कोई कपड़ा मांगे धोने के लिए तो ये कंबल ला के दिए हैं, इन्हीं को धो करके चेक कर लेते हैं एक बार। डिटर्जेंट बॉक्स में सर्फ डाल रहे हैं। अपना जो वहाँ है वही है। अभी हमको चेक करना है बस, तो क्विक 30 पे चलाएंगे। अभी प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, और लुक जो है काफ़ी प्यारा लग रहा है दिखने में, और दूर से काफ़ी शाइनी लगता है, चमक रहा है। इसके अंदर 6 मोशन फीचर्स है, जिसकी वजह से ये कपड़ा को जो ऊपर नीचे उलट पलट करके ये धो रहा है। इससे फ़ायदा ये है कि कपड़े जो अच्छे तरीके से धुलाएगा, ये तोड़ मरोड़ करके पूरा मैल को जो निकाल देगा कपड़े का। इनका मॉडल सीरियल जो है यहाँ है चिपका हुआ। इनका बिल जो है ये कार्टून में चिपका हुआ है। इनको निकाल के दिखाते हैं कितने का है ये। फ्लिपकार्ट से मंगवाया है, 28,990 रुपया दाम है। अब ये स्पिन होना शुरू हो गया है, 10 मिनट बचा है ये साइकिल पूरा होने में। फुल स्पीड में नच रहा है अभी। इसके अंदर डायरेक्ट ड्राइव मोटर दिया गया है, जिसकी वजह से जो है ना ये स्मूथली इनका ड्रम जो है घूमता है, और नॉइज जो है बहुत कम करता है, आवाज़ बहुत कम करता है। इस वॉशिंग मशीन को जो इंस्टॉल करने के बाद बाहर आ गए। अब यहीं पर एक कल्याणपुर गाँव पड़ता है, वहाँ पर भी एक वॉशिंग मशीन का ही कंप्लेन है। कह रहे हैं कि पानी जो है निकलते रहता है, तो वही जाकर देखते हैं क्या दिक्कत है उसमें। कल्याणपुर चौक पर जो है आ गए हैं। कस्टमर जो है मुखिया जी है। गांव घर में मुखिया जी का जो पावर है किसी प्रधानमंत्री से कम नहीं है। किसी से भी नाम पूछेंगे धड़ाक से बता देगा। अब मिलेंगे सीधे मुखिया जी के यहाँ। यही वॉशिंग मशीन है। अब फ़ोन पे सुनने में थोड़ा गड़बड़ा गया था। ये ड्रेन करते हैं तो पानी जो है बहुत स्लो निकलता है, तो हमको लगा कि पानी जो है निकलते रहता है। ड्रेन पे जो सिलेक्टर लगाते हैं तो इसके अंदर से पानी जो है स्लो निकलता है, बिल्कुल धीरे धीरे। ड्रेन हौज को जो ऊपर नीचे खींचे हैं तो कचरा देखिए निकला है अभी इसमें से। इसको जो ऊपर नीचे किए ना इसे, तो कचरा भर भरा के निकला है। देखिए निकल रेयर, देखिए अभी निकला। इतना बड़ा पत्थर जमा हुआ था इसके अंदर।
देखिए कितना पत्थर निकला है इसके अंदर से, यही सब पकड़ के जाम किए हुआ था। इनके पल्सीटर को भी खोल के अंदर का कचरा साफ कर देते। इनके अंदर कचरा जो उतना जमा हुआ नहीं है, कम सम है। इनको साफ सुथरा करके फिर से पल्सीटर फिट कर दिए। अब इनको हम ड्रेन करके देखिए पानी कैसे निकले। ये फुल स्पीड में पानी निकल रहा है, पूरा स्पीड में निकल रहा है। यहाँ जो है सर्विसिंग कंप्लीट करने के बाद मुखिया जी के यहाँ से निकल गए। अब यहाँ से निर्मली जा रहे हैं। वहाँ एक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है जो कि कह रहा है कि बहुत आवाज़ कर रहा है। अभी नया नया परचेज किए और ये निर्मली में है, पता नहीं कहाँ पे, वहीं जाके पता चलेगा तो जाते हैं। लेकिन कस्टमर से बात हुआ तो कस्टमर कह रहे हैं कि सुनिए ना, 1 घंटा बाद आएंगे, हम भोज खाने चले गए। तो हम भी बोल दिए कि हम भी थोड़ा दूर है, 1 घंटा में हम भी आ जाएंगे। निर्मली तो अभी हम पहुँच गए हैं, कस्टमर लेकिन रास्ते में ही बात हुआ है। तो जब वो आएंगे तो उनके साथ ही उन्हीं के घर पे मिलेंगे। बहुत ज्यादा यहाँ पे जगह पे नहीं, वो भाग जाता है। अच्छा, हाँ घुसकने लगता होगा। ये 5 स्टार 2021 का मॉडल है और ये भी 7 kg का ही है। और इनका डोर जो है काफ़ी बड़ा है। इनको परचेज किए लगभग 8 महीना हो गया है। और मॉडल सीरियल जो है यहाँ है। कस्टमर का कहना है कि इस वॉशिंग मशीन को चलाते हैं यहाँ तो घुसुक के भाग जाता है वहाँ। वही अभी हम देख रहे हैं इनको। भाग रहा है, पाइप निकलेगा। ये तो भगौरा वॉशिंग मशीन है भैया। इनके अंदर भी डायरेक्ट ड्राइव मोटर है। देखिए यही होता है डायरेक्ट ड्राइव मोटर। और अदर में जो है पुल्ली लगा होता है और बेल्ट लगा होता है, लेकिन डायरेक्ट ड्राइव में इस तरह का मोटर होता है। और ये इनबिल्ट हीटर है। इस तरह का चारों कोना पे नट लगा हुआ है, इनको खोलना होता है और इसी के कारण जो घुसक के भाग रहा है। ये जो है ड्रम में कसा हुआ है, तो ड्रम को जो है पकड़ के रखे हुआ है, जिसकी वजह से ये वाइब्रेट करने लगता है। तो इनको खोलने के बाद क्या होगा, वो फ्री हो जाएगा। और ये नट जो इसलिए लगाया जाता है ताकि एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में ड्रम जो इधर से उधर हिल डुल ना करे। इनका चारों स्क्रू जो है खोल लिए हैं। ये बिना मैकेनिक को बुलाए अपने से चालू कर लिया था, जिसके वजह से जो है ये वाइब्रेट कर रहा था और इनको बुलाना ही पड़ गया मैकेनिक को। अब ये मशीन पूरा स्मूथ तरीके से रन कर रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। अब इस वॉशिंग मशीन का जो है पीछे का 4 गो नट नहीं खोला गया था, जिसकी वजह से ये वाइब्रेट कर रहा था। तो नट खोल दिए, अब ये जो है ठीक हो गया है। यहाँ जो है वॉशिंग मशीन का साउंड वाला प्रॉब्लम ठीक कर दिए। वो जो पीछे 4 गो नट लगा था वो खोले ठीक हो गया। और वो जो 4 गो नट लगा होता है वो तो मशीन को यहाँ से मतलब एक जगह से दूसरे जगह ले जाने के लिए लगा होता है उसमें, ताकि वो ड्रम जो हिलडोल ना करे। और जब वो स्टार्ट किया जाता है तब उसको जो है नट को खोल लिया जाता है। तो वो नट जो लगे हुआ था इस वजह से पूरा जो वाइब्रेट कर रहा था और यहाँ से वहाँ घुसक के चले जा रहा था। बोले ठीक हो गया। आप वहाँ से जो है निकल गए, जा रहे सुपौल। शाम हो गया है, तो आज के ब्लॉग को जो भी बस यहीं तक समाप्त करेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अब नेक्स्ट कंप्लेंट पर। जय हिंद।